हमारी दुनिया के प्राचीन जानवरों की आवाजें कैसी सुनाई दिया करती थी, आइए जानते हैं। लेकिन पहली बात, मरे हुए जानवरों की आवाज रिकॉर्ड करना इम्पॉसिबल है। इसीलिए साइंटिस्ट ने एक्सटिंक्ट एनिमल्स की लिविंग रिलेटिव से जुगाड़ लगाकर इनकी आवाज को रिकॉर्ड किया है। तो सबसे पहले वूली मैमथ, इन्हें अभी साइंटिस्ट जी जान लगाकर दोबारा से जिंदा करने की कोशिशों में लगे हुए हैं और इनकी आवाजें कुछ ऐसी सुनाई दिया करती थी। नेक्स्ट, समुद्र में पाए जाने वाले मोसासोरस, जो कि लगभग 66 मिलियन ईयर्स पहले दुनिया को अलविदा कह चुके हैं और जिन्हें शार्क्स का शिकार करना काफी ज्यादा पसंद था। उनकी आवाज कुछ ऐसी थी। फाइनली टी-रेक्स, जो तब भी मशहूर थे और हॉलीवुड की बदौलत आज भी दुनिया में सबसे पॉपुलर डायनासोर है।